गुड आफ्टरनून दोस्तों, शुभ दोपहर। मैं ज्योति जुआ स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों यहाँ तो बहुत ही तेज़ की धूप आई है आज, और मतलब कपड़े भी सूख गए। देखो ज़रा 12 बजे तक ऐसी धूप आई है। और रक्षित मेरे साथ ही आया है ऊपर छत में, तो शकल भी नहीं दिख रही है, ये देखिए। और रक्षित को देखिए, काना इधर आ, तो इधर आ, कम जल्दी। ये देखिए रक्षित को भागते हुए। हेलो बोल दे। हेलो कैसे बोलते हैं, कैसे हो? हेलो बोल दे जरा। ये कान्हा का डांस हुआ। कान्हा मतलब रक्षित, उसको हम घर पे कान्हा बोलते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी को धनतेरस और हैप्पी छोटी दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरी और रक्षित की ओर से। और मैं ले जा रही हूँ कपड़े, क्योंकि धूप तो बहुत ही तेज की आई हुई है, ठंड भी हुई गई है। तो ये धूप ऐसी लग रही है कि यहीं पे लेट जाना था, सो जाना था। जैसे घरों में करते हैं ना, कि जैसे काम से आओ और फिर खाना वाना बनाने का तो काम मन करता नहीं है, तो छत में जाओ और आराम से बिस्तर लगा के और लेट जाओ धूप में, वैसे मन कर रहा है। ये तो आप भी देख ही रहेंगे कितनी तेज़ की धूप आई है ठीक सर के ऊपर। और मैंने मतलब ये कपड़े धुल गए थे सुबह, तो अब तक ये सूख भी गए हैं। तो दोस्तों मैं मिलती हूँ आपको खाना खाने के बाद, अगर ब्लॉग बना पाई तो। ये देखिए लोग अभी धो रहे हैं कपड़े, अब चल रही उनकी मशीनें, हमारे सूख भी गए। तो धूप ऐसी तेज आ रही है कि आराम से 12 बजे भी कोई डालेगा ना तो 1-1:30 बजे तक तो सूख ही जाएंगे उनके कपड़े, ऐसी धूप आई है। और ये देखिए पार्क में कितने अच्छे सुंदर सुंदर फूल खिले हुए हैं, शायद दिख नहीं रहे होंगे आप लोगों को, पर मैं दिखाती हूँ एक मिनट। ये देखिए सुंदर सुंदर फूल खिले। ये देखिए तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊंगी घर, और पहले कैसा था और अब कैसा है, तो मैं आपको दिखाऊंगी वो शाम को। तो दोस्तों मैंने बोला था कि ये मैं आपको अपना घर दिखाऊंगी। ये है हमारा घर, ये रहा पूरा घर, देखिए, ये देखिए पूरा घर है ये। हाँ ये रहा। तो दोस्तों ये देखो, ये रक्षित गेट पे जा रहा था, भाग रहा था वो। तो ये ना सड़क से ना थोड़ा डाउन को हो गया, देखो नीचे हो गया, और पानी जो था वो घर पे आ रहा था, इसलिए इसको तोड़ रहे हैं। ये रहा, कितना अच्छा लग रहा है ना, देखिए। इसे पता नहीं टूटते हुए मैं देखूंगी कि नहीं, पर आऊँगी एक दिन वीडियो बनाने के लिए। मेरी रक्षित चला गया घूमने। ये पूरा देखिए। तो गाइस ये हमारा घर था, देखो कितना टूट गया है। ये क्या है, हमारा घर टूट गया ना, देख। है रक्षित,
तो दोस्तों मैंने आपको घर दिखाई दिया है, और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।